एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल अगेन। आज जो आपके सामने मैं रिव्यू लेकर आ रही हूँ वो है रिगलीज़ का डबल मिंट चूई मिंट्स का है। तो इसका मैं रिव्यू आपको बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं इसके पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स दोनों बताऊँगी, अगर कुछ होगा इसमें नेगेटिव। तो आइए इसका रिव्यू शुरू करती हूँ। तो इस तरह की इसकी पैकेजिंग आती है। ये वेजिटेरियन, प्योर वेजिटेरियन प्रोडक्ट है। इसका मार्क है रिगलीज़ की डबल मिंट चूई मिंट्स है। ये मीन्स ये च्युइंगम नहीं है, लेकिन ये चूई मिंट्स है। इस तरह से इसका फ्लिप फ्लॉप पैकेजिंग होती है, एयर टाइट। और ऐसे तरह की इसमें ये चूई आती हैं जो कि मिंट्स बोलते हैं। इसका टेस्ट अच्छा होता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और ये आपको जनरली सारे सुपरमार्केट्स में आराम से मिल जाती है और कोई भी डिपार्टमेंटल स्टोर पे भी मिल जाती है। और इसके आइए चलिए मेन में इंग्रेडिएंट्स पे आपको फोकस करती हूँ। इसके इंग्रेडिएंट्स में है शुगर है, ग्लूकोज सिरप है, पाम ऑयल है, स्टार्च है, ट्राइग्लिसराइड्स है। ट्राइग्लिसराइड्स एक्चुअली एक प्रकार के फैट्स होते हैं जो कि हमारे बॉडी में पाए जाते हैं और वो मीन्स स्टोर हो जाते हैं। जब हम कुछ नहीं खाते हैं तब वो फैट्स रेगुलेट होते हैं। तो इन्होंने वो ट्राइग्लिसराइड्स का यूज़ किया है, ग्लेजिंग एजेंट का यूज़ किया है, कार्नोबा वैक्स का यूज़ किया है। कार्नोबा वैक्स एक तरह से ब्राज़ील वैक्स भी माना जाता है और एक पाम वैक्स भी माना जाता है, जो कि आपको ब्राज़ील एरिया में मिलता है। और ये ज़्यादातर आपको कॉस्मेटिक और ये कैंडीज़ इनमें मीन्स बनाने के लिए इंडस्ट्रीज़ यूज़ करती है। और इसमें आर्टिफिशियल इन्होंने कलर दिया हुआ है। तो ये सब इन्होंने इंग्रेडिएंट्स हैं। मेन इसका मेरे को इंग्रेडिएंट्स लगा ट्राइग्लिसराइड्स, यानी कि इन्होंने इतने फैट्स इसमें डाले हुए हैं, एक्स्ट्रा फैट्स। तो ये एक कंसर्न है। और बाकी तो ये है इसमें ये प्रोडक्ट। और दूसरी बात ये आप देख सकते हैं कंट्री ऑफ ओरिजिन इसका लिखा हुआ है चाइना। तो इसका प्राइस है, नेट वेट है इसका 33.5 ग्राम और इसका जो प्राइस आता है वो है 50 रुपीज़ का पड़ता है। तो ये है। वैसे तो खाने में अच्छी है, इसका टेस्ट भी अच्छा है, लेकिन इन्होंने एक जो ट्राइग्लिसराइड्स जो डाला हुआ है वो एक्चुअली हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि आप एक तरह से एक्स्ट्रा फैट्स अपने बॉडी में डाल रहे हैं जो कि बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और जो कि कल को जाकर नुकसान ही देना है। इसकी MRP आप देख सकते हैं 50 रुपीज़ है। और प्लीज़ डू नॉट कीप अंडर डायरेक्ट सनलाइट, जो कि हर मीन्स कैंडीज़ और चॉकलेट्स वाले लिखते हैं। और स्टोर इन अ कूल प्लेस है। तो ये है मीन्स डबल मिंट रिगलीज़ का चूई मिंट्स। टेस्ट अच्छा है, पेपरमिंट फ्लेवर है। आप कभी भी इसे यूज़ कर सकते हैं एज अ फ्रेशनर, माउथ फ्रेशनर। लेकिन प्लीज़ आप इसे मत यूज़ कीजिएगा बिकॉज ऑफ ट्राइग्लिसराइड्स की वजह से, क्योंकि ये आपके एक्स्ट्रा फैट्स बॉडी में जमते जाएंगे। और दूसरी बात, इसका ओरिजिन चाइना है इसलिए। तो ये था मेरा रिव्यू रिगलीज़ डबल मिंट चूई मिंट्स को लेकर, पेपरमिंट्स को। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ थम्स अप दीजिएगा। कोई कमेंट होगा तो कमेंट सेक्शन पे बताइएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। टिल देन टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ। बाय बाय।